फ्रेंड्स, आई एम बुशरा अली विद इजी इंग्लिश और आज हम सीखने जा रहे हैं अल्फ़ाबेट लेटर यू। कैपिटल फॉर्म में लिखने के लिए 4 लाइनर पेज पर फर्स्ट 3 लाइंस में हम एक स्ट्रेट लाइन लगाएंगे। थर्ड लाइन के पास आते ही हम उसे एक कर्व की शेप देंगे और ऊपर को उठा देंगे। इस तरह हम यू लिखेंगे। स्मॉल लेटर्स में यू लिखने के लिए फर्स्ट लाइन को छोड़ देंगे। सेंटर की 2 लाइंस में इन द सेम वे हम यू लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर हम उसकी एक छोटी सी टेल लाइक शेप रखेंगे। यू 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 2 तरह से साउंड करता है, लॉन्ग साउंड एंड शॉर्ट साउंड। लॉन्ग साउंड में यू अपनी लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस करता है, यानी यू यू की आवाज़ देता है, जबकि शॉर्ट साउंड में यू अ की साउंड देता है। सबसे पहले हम यू की शॉर्ट साउंड की एग्जांपल्स देखेंगे। यू की शॉर्ट साउंड है अ, अनजिप, अनजिप, अनटाई, अंपायर, अंपायर, अप, अप। मज़ीद देखते हैं यू के साथ कौन कौन से वर्ड्स बन सकते हैं। अर्बन, अर्बन, अंडर, अनहैप्पी, अम्ब्रेला। इन तमाम वर्ड्स में यू की शॉर्ट साउंड यूज़ हुई है। अब कुछ ऐसे वर्ड्स देखते हैं जहां पर यू की लॉन्ग साउंड का इस्तेमाल किया गया है। ट्यूब, क्यूब। अब देखें इन वर्ड्स में यू अपनी फुल आवाज़ दे रहा है, पूरी आवाज़ से बोला जा रहा है यू। क्यूब, कंफ्यूज, रेफ्यूजीज, रेफ्यूजीज। सो कैसे पता चले कि कहाँ पर यू लॉन्ग साउंड देगा और कहाँ पर शॉर्ट साउंड? तो देखिए, जब कॉन्सोनेंट साउंड के बाद ई आ जाए तो उससे पहले जो भी वॉवल साउंड हो, जैसे कि यहाँ पर यू है, तो ये अपनी लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस करेगा। ई कॉन्सोनेंट से पहले मौजूद वॉवल साउंड को लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है। सो ये वर्ड्स लॉन्ग साउंड के साथ यू की आवाज़ देंगे। सो फ्रेंड्स, आज हमने अल्फ़ाबेट लेटर यू सीखा। कैपिटल यू, स्मॉल लेटर में यू, और यू की हमने 2 साउंड सीखी, लॉन्ग साउंड एंड शॉर्ट साउंड। और फिर हमने इन साउंड्स के साथ कुछ वर्ड्स की एग्जाम्पल्स भी देखी। लाइक एंड शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। अल्लाह हाफिज़।